हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस टैबलेट का रिव्यू करने जा रहा हूं वह एस्थलीन 4 mg का टैबलेट है। इसे सिप्ला लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, रिव्यू को करूं स्टार्ट, इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, एस्थलीन 4 टैबलेट में साल्बुटामोल 4 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है। इसे सिप्ला लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। आप सभी जनरली जानते हैं इसका इस्तेमाल अस्थमा और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ यानी COPD के निदान के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यह काफ़ी सस्ती मेडिसिन है। एक स्ट्रिप में 30 टैबलेट होती हैं और 30 टैबलेट का एक स्ट्रिप 6 रुपये का मार्केट में उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसके कुछ सब्स्टिट्यूट के बारे में, यानी इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति में आप कौन सी टैबलेट का परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एस्थलीन SA 4 mg टैबलेट जिसे सिप्ला लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, साल्बेटोल 4 mg टैबलेट जिसे FDC लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, ब्रेथमोल 4 mg टैबलेट जिसे स्टैंडर्ड फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, सेलमेप्लोन 4 mg टैबलेट जिसे खंडेलवाल लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, और ड्रेसल 4 mg टैबलेट जिसे रेप्टोकोस ब्रेट एंड को लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। तो इन वैकल्पिक ब्रांड्स का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल जैसे मैंने पहले आपको बताया है, ये इसका अस्थमा और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ के इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन को अस्थमा, COPD के अतिरिक्त खांसी आना जैसे घरघराहट होना, सांस का फूलना, दम भरना इत्यादि में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अधिक मात्रा में मेडिसिन को लेने पर सांस के फूलने, सीने में दर्द, घबराहट, सिर दर्द, मुंह का शुष्क होना, मिचली आना, चक्कर आना और शारीरिक ऊर्जा में कमी इत्यादि लक्षण महसूस होते हैं। सेल्फ मेडिकेशन करना आपके लिए हार्मफुल हो सकता है, इसलिए डॉक्टर के एडवाइस पर ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें। सेल्फ मेडिकेशन बहुत ही घातक हो सकता है, इसलिए इससे आपको बचना चाहिए। फ्रेंड्स, इस रिव्यू में बस इतना ही है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी अच्छे टॉपिक के साथ फिर आप तक मैं उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।